ये की का पकड़ो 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 उसको। पकड़ो उसको उसको देखो। ना चलो चलो पकड़ो उसको। अबे गिरा था वो। अबे पकड़ के चल। पकड़े रखो तुम उसमें। पकड़ो पकड़ो नीचे जाएगा बाइक। और तुम ना मजाक सोचते हैं हर समय। ये पकड़ा जा रहा है। पकड़ लो मार्क्स तुम बाहर जाएगा ना सीधे सीधे जाएगा बाहर। जाने दो जाने दो। उसे पकड़ो। बच्चे पकड़ने है कहाँ ये टाइगर है इधर कहीं है शायद आगे। तुमसे पूछो कर लो। चलो बेटा। नहीं ऐसे नहीं करते गिर जाएगा। चलो हटो। चलो चलो चलो। पापा को देखो। पापा कहाँ है? डांस करके दिखा दो थोड़ा सा। डांस करके दिखाओ पापा को। चलो यहाँ पे डांस करो। करो डांस। जाओ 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 भाई। ब्यूटीफुल ऑस्टी। दिख रही बेटा आपको? दिख रही है आपको? मम्मा दिखाएगी। मम्मा दिखाएगी आज। देखो यहाँ से देखो। प्यार कर दो इसको। चलो प्यार कर दो। इधर इसको अब इसको कर दो। प्यार कर दो। करो करो।
आ रही है तेरे पास, आ रही है ये वाली। पापा को दो फिश है, पापा फिश। पकड़ जल्दी, आजा अभी यहाँ से भी आगे चलते हैं।
ओ बच्ची, ओ बच्चू, क्या खा लिए? छोटे वाले ओ क्या दिख रहा पानी में? वो दिन रहे ढंग से। वाओ पीकॉक ये है पीकॉक। बुला दो पीकॉक को, बुल आ जाओ बुलाओ। उठो उठो उठो, इसलिए उठो। चलो मम्मा का हाथी पकड़ो। आमी आमी से चलो, आराम आराम से चलो। पकड़ो उसको। हाँ चलो चलो चलो, पापा को देखो। पापा कहाँ है? पापा कहाँ है? पापा पापा कहाँ है? पापा पापा पीछे है बेटा। आगे बे, चलो चलो आगे लेके चलो इसको। वीडियो तो बना। लग जाएगी तो थक जाऊंगा, थक जाऊंगा। क्या कर रहा है बे? क्या कर रहा है? ओए अच्छा बाय बाय कर दे बाबा। ओए पुचू क्या है? बुला दे उसको, बोला आजा। बुला दो बेटा, आजा। ये तो घुस जाएगा यहाँ से। बेटा आप घुस जाओगे यहाँ से। इसको देखो तो। चलिए क्या यहाँ से आओ, मोमो दिखाइए आपको। जाओ आगे। देखो मोमो दिखाइए आपको, यहाँ से दिख रहा है? देखो यहाँ से।
ओ बच्ची कहाँ है? बुला दे। बुला दो बेटा उनको, बुला दो, बुला दो। चलो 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 चलो। चलो लेपर्ड देखो लेपर्ड। अरे यार ये कि लड़का मानते नहीं है। थप्पड़ मारेंगे उस बेचारे। चला यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, चल यहाँ से देखो, चल लिपस्टिक एक तो क्लिक कर दो रंग के साथ, उसको जो भी सही करते तो उसको लगा के बोल बेटा आजा, बुला उस। ये डील का चलो अब उधर चलेंगे, चलो पकड़ो पकड़ो। रखा है, देखो तो सो रखा है वहाँ, तो देखो वहाँ सो रखा है, खा जाओ। निखिल को ऊपर फेंक देता हूँ। नहीं अगर यहाँ पे कोई और होता है, यहाँ कोई ना होता तो मैं उठाता तो उछलता। भाग फोन लाना, चल ना क्या ओए मत तू जा और चल मार दे, मार रही है देख लो, अलाउड थोड़ी है पत्थर मारना, जानवर को तुम पत्थर मार दो इडियट। वो पहले बेचारा चोटिल हो रहा। नहीं नहीं इतने इडियट वाले पत्तियों का जानवर है, इसका मतलब बॉडी देखने को खाली था ना, बोलने वाला नहीं है यहाँ पे। देखो बेटा, देखो टाइगर, देखो बेटा उसकी हाई लगा दी, देख रहे गंदे लोगों देखो वो खाएगा वो लोग। तुम्हें कौन देखेगा वो? तुम्हें लगता है गुस्सा होगा? खाने का बेटा वो देखो, बहुत बिगड़ रहा है। क्या कर रहा है? अरे पुलिस काम से, अरे मारे हुए हैं ना।
फोटो नहीं खींच रहा मैं। पापा को देखो, पापा को देखो। आवे लगे। ओ बेटा कहाँ जा रही है? अबे आँख लगती है उसकी वहाँ। छोटू चलो उतरो, अब इसके ऊपर बैठेंगे उधर वाले के। हाँ बच्चे बिठाओ बिठाओ बिठाओ। छोटा भीम के साथ आपके फोटो। छोटा भीम चलो देखो, आओ चले, आओ चले भी। अरे वो भी देखो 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 उसकी को हाथ लगाओ। देखो अरे पकड़ो। इस साइड जाओ, इस साइड जाओ। देखो इधर देखो बेटी, दिव्या इधर देखो, दिव्या इधर देखो बेटी। ये गुड़िया नहीं, तेरा गुड्डा है। दिव्या लो, देखो इधर राज, वो मेरा गुड्डा है। ये